ऑल इंडियन चैनल आज आपके ही घर में रखे हुए सामानों से आपको कफ सिरप बताने जा रहा है। तो चलो शुरू करते हैं। उसके लिए आपको 2 इंच अदरक का टुकड़ा, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 4 से 5 लौंग, 8 से 10 दाने काली मिर्च के, 2 तेज पत्ते लेने हैं। इन्हें कूट लेना है। 1.5 गिलास पानी उबलने के लिए रखना है। उसमें ये सारी चीज़ें डाल देनी है। जब पानी उबलने लगे तो उसमें थोड़ा गुड़ मिला देना है। मध्यम आंच पर आपको 10 मिनट तक इसे पकने देना है। उसके बाद गैस बंद कर दीजिए। उसे किसी बर्तन में छान लीजिए। 2 चम्मच दिन में 3 बार आपको लेना है। अगर बच्चों को देना है तो 1 छोटा चम्मच दीजिए। तो अब सर्दी खांसी से डर कैसा,